मैंने कहा बाबा जी ये कमीन की कैसी बनी है फटी सी और टी फटी सी बन आग नहीं है ना कोई लकड़ी ना कोई जंगल ना कोई कैरोसिन ना कोई पेट्रोल ना कोई डीजल ऊपर ही और चंद्रमा के जो गए कहते पत्थर ही आग लगी है काश मेरे को बुजुर्ग कहते जन्म में गीता मैं मुझे बहुत आती थी मैंने

आकाश संत नंकारी मंडल से सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज नंकारी राज जी ने हमारा पंजाब का ये टूर बनाया तीन चार दिन का तो आज यहाँ जमाना में जब देखा हजारों हजारों बच्चे बच्चियाँ नौजवान भाई बहन आए मानवता के कल्याण के लिए जो दिन रात नंकारी मिशन मानवता के कल्याण के लिए योगदान दे रहा है और ये यूनिवर्सल ब्रदरहुड मानवता के कल्याण के लिए विश्व भाईचारा के लिए धर्म जोड़ता है तोड़ता नहीं वही संदेश पूरी दुनिया के लिए हर भाषा हर देश के बंदे अपने ही तो सारे हैं लेकिन हिंदुस्तान के कोने कोने में दूर देशों में भी ये मानवता के कल्याण के लिए जो नंकारी मिशन सेवादल के नौजवान बच्चे बच्चियाँ जो ये मानवता के कल्याण के लिए अपने कदम आगे बढ़ा रहे हैं अपनी योग्यताओं को बड़े बड़े इनके अहदे होने के बावजूद भी सेवादल की वर्दी में बच्चे बच्चियाँ पहनकर देश में किसी प्रकार की भी कोई आपदा आती है तो उसमें अपना योगदान देते हैं इस युग में सतगुरु माता दीक्षा जी महाराज नंकारी राजपिता जी ने भी हमें यही संदेश दिया है कि ये जो 2025 है इसमें हम जाति पाति व्यक्तिवाद भाषावाद प्रांतवाद छोड़कर मानवता के कल्याण के लिए हम सब ने मिलजुल कर अपने देश के लिए अपने समाज के लिए ये तमाम कृतियाँ दूर करके मानवता का एकता का संदेश देकर विश्व भाईचारे का संदेश देना है क्रियात्मक रूप में कथाएं बहुत हो गई बहुत बड़े बड़े भाषण हो गए अब तो प्रैक्टिकल हमारी लाइफ हो हम एक दूसरे से प्यार करें एक दूसरे के करीब आए ताकि इसमें हमारा देश भी मजबूत होगा और हमारा अध्यात्मवाद भी सवरेगा आप लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप दुनिया के कोने कोने में ये संदेश पहुँचाते हो इस मीडिया के रूप में आपको भी सतगुरु माता सुदीक्षा जी और ताकत दे आपकी कलम में आपकी सोच में और ये जहाँ तक भी अंधकार है वहाँ ये आपका प्रकाश रोशनी इस रूप में जाए ताकि दुनिया से अज्ञानता दूर हो सके थैंक यू जी धन्यवाद प्यार से कहिए है साल के उपलक्ष्य मिशन समाणा ब्रांच वालों का सत्संग का प्रोग्राम किया गया जिसकी प्रधानगी आज इंद्रजीत जी शर्मा दिल्ली तो ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਅਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਇਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਹੀ ਸਾਰੇ ਸੁਖੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਨ ਸੰਧਨਕਾਰੀ ਮਿਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਦਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਾਸਨ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਮਰਨ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਹੋਣ ਸਭ ਲਈ ਸੁਖਮਈ ਹੋਏ ਔਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਹਸਤੇ ਖੇਡਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰਦੇ